A very good evening to all of you, all those who have given their gracious presence to the show at Midnight Latte. And the guest today at Midnight Latte is the pioneer psycho-spiritual coach for women in India, a video blogger, a motivational speaker, a TED speaker, a storyteller, a social activist, and there is more to go. She is Femina Officially Gorgeous 2016. She is Mrs. Heritage World 2015. She is Craftsvilla Miss Ethnic 2015. Mrs. India Worldwide 2014. And something which is distinctly different is that she is a dentist by profession. Can you believe that, guys? Welcome, Dr. Shivangi, to a show. Thank you. Thank you so much, Maya. Thank you so much. It's an honor to be here. It's an honor to me to host you as well. दोस्तों बहुत मुश्किल दौर से पिछले दो साल हमारी ये जिंदगी गुजरी है. बहुत सारी डिप्रेसिंग न्यूज थी. हमारे पास कुछ खास करने को नहीं था. मोटिवेशन की बहुत ज्यादा कमी पड़ गई थी. हम सब बहुत ज्यादा बेचैन थे, परेशान थे. हमने अपनों को बहुत खोया है. माहौल बहुत ज्यादा गमगीन था, निराशावादी था. हम लोग सब जो वैसे शायद आशा से ओतप्रोत रहते हैं, लेकिन हम लोग सभी बहुत ज्यादा बेचैन हो चले थे. और ये पीरियड जिसने हमें एक तरह से तोड़ के रख दिया, हमारी पूरी इकोनॉमी को, हमारी पूरी सोशल लाइफ को, हमारी पर्सनल लाइफ को, हमारे कॉन्फिडेंस को, हमारी मेंटल हेल्थ को. हम इन सारे ही आयामों में कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा परेशान हुए हैं इस पीरियड से. बट देन वी नीड टू कम आउट ऑफ एवरीथिंग डल एंड डेड. एंड दिस इज हाउ वन ब्यूटिफुल आइडिया स्ट्रक मी. एंड I was just wondering if I should be able to exchange some notes on life in general and art in particular with the people who I see as role models. My YouTube channel, Midnight Latte, came to the purpose and I got support from the forerunners from the different domains of life who enjoyed the limelight, who were celebrated, who were always looking screen ready, who had such lovely smiling faces, and who overflowed with positivity and joy. But you must be wondering, are they actually how we see them, how we perceive them? Do they have no problems in their life? Are they all born with a silver spoon or what? Or they are able to see a silver lining across the horizon? So I have been loving the way my conversations have been flowing spontaneously with all of them. And we have been comparing notes, as I said, on life. Most articulate, most unraveling, and most unbridled we have gone. Nothing forced, nothing edited ever. तो आज के शो में भी बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे इस आज के खास मेहमान के साथ, जिनका नाम है डॉक्टर शिवांगी मलेटिया. और बहुत सारे सवाल उनकी क्वींस ने पहले से उनसे पूछ के रखे हुए हैं. सो वी विल बी पिकिंग अ फ्यू ऑफ देम व्हिच वी फाइंड रेलेवेंट टू द थीम दैट वी हैव बीन वर्किंग ऑन. एंड प्लीज जुड़े रहिएगा. डॉक्टर शिवांगी, इतने सारे टाइटल्स एंड यू आर जस्ट वन पर्सन, कैसे बैलेंस करते हैं आप इतना सारा सब कुछ? माया, आई हैव ऑलवेज फेल्ट, equally it's valid for you too, you are also a person who's multi-talented and multi-faceted personality. Aapne hamesha, main aapko bahut sari cheeze ek saath karte hue dekhti hu. So thank you for putting up this question. Mujhe aisa lagta hai ki hum insaan ginne mein bahut reh jate hain na, ginti mein busy ho jate hain. Hum log jab ginti karna shuru karte hain, chahe hum apne karyon ki hi ginti kar rahe ho. Maan lijiye aapka Sunday hai, आज जैसे संडे है, संडे मॉर्निंग है, आपने सोचा हुआ है कि मैं संडे को कुछ भी नहीं करूंगी, मैं सिर्फ आराम करूंगी. और आपको एक के बाद एक के बाद एक संडे के डेली चोर्स करने पड़ते हैं. हो सकता है कोई मेहमान आ जाए, हो सकता है कि कुछ अनएक्सपेक्टेड एकदम से आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाए. तो हम क्या करते हैं, हम उन काम को गिनना शुरू कर देते हैं. मैंने आज सुबह से ये भी किया, ये भी किया, ये भी किया. हमारा दिमाग कॉन्स्टेंटली टिक टिक करके हमें गिनवा रहा होता है. और जब ये गिनती चल रही होती है तो हम लोग इस गिनती के कारण ही एग्जॉस्ट हो जाते हैं. नथिंग बट दिस यू नो काउंटिंग ऑफ स्टफ, है ना. ये एक बड़ा ही
अनकॉन्शियस एग्जैजरेशन होता है हमारे पोटेंशियल का. हमें लगता है कि मेरे में इतनी हिम्मत नहीं थी, मैं पूरा संडे इस चीज के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं थी, मैंने ये भी किया, ये भी किया, ये भी किया. एंड लाइकवाइज, यू नो, संडे इज जस्ट अ स्मॉल एस्पेक्ट ऑफ आवर इंटायर लाइफ. आवर लाइफ ऑल्सो गोज ऑन दैट वे. आई मीन, मुझे भी कई बार, यू नो, इवन आई गेट एंटैंगल्ड इनटू दैट माया जाल, दैट वो एक के बाद मैं चीजें गिनती जाऊं खुद के लिए कि मैं तो ये भी कर रही हूँ, ये भी कर रही हूँ, ये भी कर रही हूँ. देयर इज नो वे आउट ऑफ इट. इट्स ऑल अबाउट कि आप क्या चाहते हैं जिंदगी में. आप जिंदगी को खुलकर, हर चीज के एस्पेक्ट को छूकर इस जिंदगी से होकर निकलना चाहते हैं, या आप एक डब्बे में बंद होकर एक जिंदगी से होकर निकलना चाहते हैं. यू नो, द चॉइस इज योर्स. तो अगर आप खुलकर हर एस्पेक्ट को छूना चाहती हैं, तो आपको ये गिनती करना बंद करना पड़ेगा और ये सोचना बंद करना पड़ेगा कि ये सब होगा कैसे, है ना, कि कैसे कर लेते हो. अरे, जैसे 24 घंटे होते हैं, 24 घंटे में से आप अपना थोड़ा थोड़ा समय भी माइंडफुली अपने मन पसंदीदा चीजों के अंदर लगाएं, प्लस कुछ ऐसी चीजें जो लाइफ में कभी भी डिलीट नहीं हो सकती है. कुछ केयर है, आपके होम मैनेजमेंट है, चिल्ड्रन केयर है, आपके हस्बैंड के साथ आपका टाइम है, यू आर हैप्पी डूइंग दैट, है ना. तो वो चीजों के साथ साथ आपके सेल्फ ग्रोथ से रिलेटेड चीजें, आपकी पैशनेट चीजें, यू हैव, ऑल ऑफ अस हैव 24 आवर्स. 24 घंटों में प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री इंटरनेशनल और नेशनल रिलेशनशिप्स मैनेज कर लेते हैं, तो हम लोग तो अपने पर्सनल चीजें मैनेज कर ही सकते हैं. सो डेफिनेटली स्टॉप काउंटिंग एंड स्टार्ट फोकसिंग ऑन व्हाट यू वांट टू डू इन लाइफ, हाउ यू नीड टू ग्रो इन लाइफ. दैट्स द ओनली थिंग. And I think rather than aspiring to have that leap covered in one go, it's better that we take baby steps and go on taking one thing after the other. And then at the end of the day, we are able to see how vast an experience we have reaped. And we didn't know that it was all there within us. Yes, ये सब हमने किया, हम कर पाए, ये सारे resources हमारे अंदर थे. बिल्कुल. और वो शायद एक जो sense of doership होती है ना माया, उससे निजात पाने की जरूरत है. अगर हम ये सोचेंगे कि हम ये कर रहे हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, तो जो आपका ओवरऑल एक पोटेंशियल है, कैपेबिलिटी है, वो बड़ी रिस्ट्रिक्ट हो जाती है. क्योंकि मैं जहां पे आ जाता है ना, वहां पर आप एक बड़े लिमिटेड से इंसान होके रह जाते हैं. आप अगर इसे इस तरह से हम लोग सोचना शुरू करें कि मेरे थ्रू ये हो पाया, ये मुझसे होके गुजरा, ये एक्सपीरियंस मुझसे होके गुजरा, ये हवा मुझसे होकर गुजरी, है ना, ये एक, मैं एक अपने आप को एक सिर्फ एक डोर की तरह देखूं, एक खुली हुई खिड़की की तरह देखूं और मुझसे आदान प्रदान हो रहा है चीजों का, तो मुझे ये एक बोझा या एक सेंस ऑफ डूअरशिप, एक प्रेशराइजिंग सिचुएशन, वो मुझ तक कभी पहुंच ही नहीं पाएगी. और मुझे ऐसे लगेगा, आई एम एन ओपन विंडो, जो मुझसे होके गुजरना चाहता है, लेट इट बी. And let me not be the doer, rather let me be the way, जहाँ से चीजें होकर गुजरे. So I think that's, you know, a that's cool approach, I must say. Yeah, I have to take myself as instrumental to bring certain things to life. Yes, yes. Yeah, and I have to be, हम लोग ना अपने आप को ज्यादा हवा मिलाने की जरूरत नहीं है. इट्स ओके. मतलब, यू नो, कोई भी ये विंडो बन सकता है. मैं नहीं तो आप बन सकते हैं, आप नहीं तो कोई और बन सकता है. आज माया और शिवांगी शो पे नहीं होते तो कोई और होता, कहीं और कोई और भी बैठा है जो इस तरह की अवेयरनेस फैला रहा है. सो इट्स ऑलवेज लाइक, यू नो, जस्ट बींग ओपन टू चेंजेस, जस्ट बींग ओपन टू प्रोसेसेस. That's beautiful. And I think this is where we get all our energies from. It is all lying within us. Right. We just need to extract the right threads at the right time, the right tools from the toolbox that we all are carrying within. Definitely. जो आपने बात कही वो बहुत सुंदर एक आध्यात्मिक सच भी आप सामने ले आई हैं, जब आप कह रही हैं कि हमें अपने आप को कर्ता मानने की कोई जरूरत नहीं है. Because you are just a medium through which the flow of life is going on. Right. Through which, yeah, the stream of time is moving, and we have to be open enough to accept the changes, to let the air go on. It should be a total transition of good ideas and good energies, and this is where I think we accumulate it from. Right. पर दूसरी तरफ, एक तरफ वो लोग भी हैं जिनमें इतनी ज्यादा सकारात्मक ऊर्जा है,
कि वो उसी 24 घंटे में इतने सारे काम कर लेते हैं कि ना केवल अपनी डे टू डे लाइफ बहुत खूबसूरती से बिताते हैं, बहुत अच्छी सी कुछ चीजें करते हैं, कुछ नया सीखते हैं, दूसरा जैसे आपने कहा कि दे ऑल्सो आर वेरी कॉन्शियस और मे बी दे आर सबकॉन्शियसली इन्वॉल्व इन सर्टन थिंग्स दैट गिव देम एन इनटेंजिबल सॉर्ट ऑफ अकम्प्लिशमेंट एज वेल. दे आर एबल टू लीव अ साइन, दे आर एबल टू लीव अ ट्रेस बिहाइंड देम, दे एड अप समथिंग टू द वर्ल्ड in which they came and they are able to give something out of the same time. Right. But दूसरी तरफ वो लोग भी तो हैं ना जो कभी भी खुश नहीं दिखाई देते, उन्हें खुद से शिकायत होती है, वो हमेशा sad होते हैं, वो हर वक्त एक negative energy spread करते हैं नहीं जानते हुए कि वो ऐसा कर रहे हैं. तो उन्हें अपने आप से, अपने आसपास की परिस्थितियों से, अपने भाग्य से, हर चीज से तकलीफ होती है. तो ये दो तरह के लोगों का फर्क कहाँ से पैदा होता है? Why is it that I am in doldrums at times and I'm not liking anything what's happening in my life? I'm not happy with whatever I have been able to accumulate in my life. And I'm always cursing my fate. And on other days, I am the same person who's feeling blessed, who's doing wonderful things, who has a lot of hope to look forward to the times to come. How does it happen? Maya, jaise... अलग अलग सीजन्स होते हैं, है ना, अलग अलग मौसम आते हैं. कभी सेम जो वर्ल्ड है उसके अंदर इतनी गर्मी पड़ रही होती है कि भाई मुश्किल हो जाता है बैठना सूरज के अंदर, तो कहीं हम उसी सूरज में बैठने के लिए तरस जाते हैं कई दिनों में, है ना. और बिल्कुल वैसे ही एक दिन के अंदर भी देखें तो हर दिन का भी मौसम सुबह से लेकर शाम तक, रात तक सेम नहीं रहता. बिल्कुल वैसे ही इंसानी फितरत है, इंसान नेचर ही है, हम प्रकृति ही है, हिस्सा नहीं है, हम प्रकृति हैं, यू नो वी आर नेचर, राइट. तो नेचर के अंदर एक ये सोच लेना, मैं कई बार अपनी क्वींस को देखती हूँ, वो बोलती हैं कि डॉक्टर शिवांगी, हम लोग जब कभी अपने आप को ज्यादा जानने की कोशिश करते हैं या सकारात्मक सोच की तरफ उसको अपनाने की कोशिश करते हैं तो बहुत जल्दी लोग हमें जज करने लग जाते हैं. You know, when we talk of positivity, then there are phases जब हम पॉजिटिव नहीं होते, हम नेगेटिव होते हैं, तो वही लोग हमें कहते हैं कि देखो इसका दिखावा था, पॉजिटिविटी एक दिखावा था, ये बातें बहुत बड़ी बड़ी करती है लेकिन ये चीज खुद की लाइफ में तो अपना ही नहीं पा रही है. ओके, नाउ वी नीड टू कम इन पीस विद अ सिंगल फैक्ट ऑफ लाइफ कि आप कभी भी एक जैसे नहीं रह सकते हैं. Until unless you reach the ultimate source of enlightenment, है ना? आप अगर completely enlightened हो गए हैं, enlightened sources आप देखेंगे वो हमेशा एक ही तरह से रहते हैं क्योंकि वो इस seesaw वाली लाइफ से beyond हो जाते हैं, है ना? Otherwise we all are involved in that seesaw and that seesaw is important for us to live, to go ahead in life. आप अगर देखेंगे वो पतली सी तार पे चलता हुआ आदमी जो पोल पकड़ के हाथ में चल रहा होता है, वो पोल एक साइड पॉजिटिव है, एक साइड नेगेटिव है. अगर आप हर चीज में बहुत ज्यादा पॉजिटिव होने लग गए तो आप एक तरफ टॉपल कर जाएंगे. एंड आई वुड लाइक टू शेयर दिस इंसिडेंट विद यू. वन ऑफ माई क्वींस, शी गॉट सो उनका मतलब उन्होंने क्वीन इन द मेकिंग ज्वाइन करने से पहले उन्होंने मुझे पर्सनल कंसल्टेंसी के लिए अप्रोच किया. शी हर्ड ऑफ मी एंड हर प्रॉब्लम वॉज वेरी स्ट्रेंज. हर प्रॉब्लम वॉज कि उन्होंने इतना पॉजिटिव मैसेजेस, मोटिवेशनल कोट्स वगैरह पढ़े इंटरनेट पे जो फ्लोट करते रहते हैं व्हाट्सएप के ग्रुप्स के थ्रू वगैरह वगैरह, कि उन्हें अपने लाइफ के बेसिक सर्कमस्टांसिस में वो पॉजिटिविटी ढूंढने में बहुत मुश्किल आने लगी. इन द सेंस कि अगर कोई फैमिली में कोई डेथ हो रही है फॉर इंस्टेंस, या आपका कोई रिलेशनशिप बहुत बिटर आउट हो रहा है, आप किसी इंसान से ना चाहते हुए भी दूर जा रहे हैं, अब ऐसे इंस्टेंसेस में मैं पॉजिटिविटी ढूंढने की बहुत कोशिश कर रही हूँ लेकिन मैं पॉजिटिव नहीं हूँ. एंड शी एंटर्ड इनटू अ वेरी इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, है ना, एक जोन में वो चली गई कि मैं तो इतनी ज्यादा बेकार हूँ कि मुझे तो अपने लाइफ में पॉजिटिविटी दिखनी बंद हो गई है. पीपल से देयर इज एवरीथिंग पॉजिटिव इन एवरी सिचुएशन बट मुझे तो वो भी नहीं दिख रहा है. बट हम किसी एक चीज से ऑब्सेस्ड नहीं हो सकते. ओके, हम ऐसा नहीं कह सकते कि यू ऑलवेज बी पॉजिटिव या आप हमेशा ही नेगेटिव रह रहे हैं. हर इंसान के दो पहलू होते हैं.
यस, कोई एक पहलू थोड़ा सा ओवरपावरिंग होता है दूसरे पहलू से. हमें जरूरत है ये देखने की कि हम किसी एक पल में, किसी एक क्षण में कौन सा पहलू हम पर हावी हो रहा है. इफ वी आर yes, if we are on the positive end and we are thinking everything to be good, there is something that I can do. I hope your WhatsApp is not active on your laptop right now. If that is, then ho sakta hai koi WhatsApp call aa raha ho aapko. Let me please check. Yes, yes, yes. It's not linked. Okay. I don't know then. Okay, we'll go ahead. So, this way, I feel ki hamein अपने आप को बस ये देखने की जरूरत है कि हम किसी सिचुएशन में ज्यादा लंबे टाइम तक ना फंसे. दैट इज द ओनली थिंग वी नीड टू सी. इफ वी आर इन अ नेगेटिव जोन, वी शुड ट्राई एंड बी कॉन्शियस अबाउट इट एंड टेल आर सेल्फ कि ये एक बड़ी टेम्प्ररी सी सिचुएशन है, ये एक टेम्प्ररी इमोशनल फेज है. चाहे लाइफ में कितना ही कुछ बुरा क्यों ना हो चुका हो, ये एक टेम्प्ररी इमोशनल फेज है. हम लोग सीसॉ के दूसरी तरफ भी पहुंचेंगे. एंड व्हेन वी आर सुपर हैप्पी एंड वी आर एक्सटास्टिक अबाउट समथिंग, वी शुड ऑलवेज मेंटेन आवर फीट ऑन द ग्राउंड. यू नो, एक ग्राउंडिंग का भाव हमें हमेशा रखना चाहिए बाय बीइंग ग्रेटफुल एंड थैंकफुल फॉर दैट सिचुएशन. तो ऐसा नहीं कि जब अच्छा कुछ आए तो हम हवा में उड़ना शुरू कर दें और फिर जैसे ही कुछ बुरा आता है हम धड़ाम से नीचे गिरते हैं. वी नीड टू मेंटेन दैट सेंस ऑफ कॉन्शियसनेस एंड दैट सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि कोई भी चीज है, कोई भी इमोशनल फेज है, वो एक बड़ा टेम्प्ररी सा फेज है. ये आया है, ये भी जाएगा, वो आया है, वो भी जाएगा. सो दैट वेज यू नो टू मेंटेन द लाइफ बैलेंस इज गुड. टू रीड गुड टेक्स्ट, टू राइट गुड टेक्स्ट एंड टू लिसन टू गुड थिंग्स, it definitely creates a positive aura around us. And being positive means being filled with life energy. Hai na? Achhi cheeze hame life energy se bharti hain, jeevan urja se bharti hain. To agar aisi life energy hamare charon taraf rahegi to hum zyada time tak kahin dhase nahi rahenge, negativity mein doobe nahi rahenge. That's the only thing. Yeah. What the point that you brought home was, it's not the people who are different. It can be one person in different phases of life reacting yes. to them in a different way. Right. So right. this is how, because we are not talking only about the seasons that keep changing. We are also talking about one single day, which is loaded mm-hmm. with various temperatures and various kinds yeah. of feels. And yes. we learn accommodating to them subconsciously. And so should we allow it to happen in life as well. So rather yeah. than being stuck at one point, we should move on and accept things the way they are coming to us. Absolutely. Absolutely. So I would like to tell my audience about the first meeting that we had. And you just reminded me it was 2017 or something when we met first. That's so right. I saw this diva called Shivangi Malatia on the stage and she was talking substance. And I was invited by a mutual friend of ours to the event, and I have this pair of wondering, glittering eyes that just like a child is filled with energy and keeps looking for new things to happen, the magic moments to happen, knowing that they can happen anytime. And the people who come to my life in a coincidental way, at times they are so magical and they have such long-lasting imprint on my life that I just believe in this unexpected sort of magic that keeps happening in everybody's life. And I think we need to embrace that more and more. Mm-hmm. But Dr. Shivangi describes me as Maya, who is mysterious. And Maya thinks that she is an open book. So I'd like to ask her, what is the ground to this adjective being used? I'm curious. Maya, see, I always feel that a woman becomes a successful woman if she has a sense of mystery to her. Mystery in the sense, we cannot open up all aspects
of ours very easily at all times in our lives. In the sense, being vulnerable, being open is one thing, and being mysteriously beautiful is the other thing. In the sense, like even now, it has been more than 12 years for me and my husband being together. And इतना समय शायद काफी होता है आपस में एक दूसरे को जान लेने के लिए, लेकिन आज भी ऐसे कुछ एस्पेक्ट्स होते हैं जो हम दोनों के सामने एक दूसरे के प्रति कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स हैं या कुछ अपने आप में कुछ ऐसे पर्सनल एस्पेक्ट्स हैं जो धीरे धीरे अभी भी खुल रहे हैं. एंड दैट मेंटेन्स द ब्यूटी, दैट मेंटेन्स द ब्यूटी, दैट मेंटेन्स द इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी, है ना. कई बार मैं खुद को ही स्टार्टल कर देती हूँ कि अच्छा, मैं शायद ऐसे भी हो सकती थी, मैंने तो सोचा ही नहीं कि मैं ऐसे भी हो सकती थी. लाइक फॉर एग्जाम्पल, टूडे आई एम वेयरिंग द कुमकुम. सो पास्ट फ्यू डेज आई हैव जस्ट गिवन अप प्लास्टिक बिंदीज बिकॉज ऑफ वेरियस रीजंस, एंड आई हैव अडॉप्टेड कुमकुम. हाँ, तो मुझे कभी भी नहीं लगा था जीवन में कि मैं कुमकुम लगाऊंगी. मुझे कभी भी नहीं लगा था जीवन में दैट आई विल बिकम अ साड़ी पर्सन, यू नो, someone who loves adoring saris. मुझे कभी भी नहीं लगा था जीवन में कि मैं कभी spiritually इतनी active हो जाऊंगी. मैं out of all fields, मैं women के spiritual aspect को उजागर करने में लग जाऊंगी. मैंने कभी नहीं सोचा था. So likewise, I find myself mysterious to myself also. समझे? So likewise, I feel that mysteriousness in you also, Maya. Mysterious is very positive when used in relation to women, you know. So, हमारे अभी भी ऐसे कुछ पहलू हैं जो हमें खुद को ही हमारे लिए सरप्राइज कर सकते हैं कि ओके, माया कैन डू दैट, रियली. मतलब ये आप अभी सुबह उठे और आपके मन में एक आइडिया आया हो, है ना, जैसे आपके मन में ये midnight latte का आइडिया आया. So that is the mysterious aspect of yours. That is the creativity with mysteriousness that came to limelight. Right? So this that's a beautiful answer. I'll take it as a compliment now. Yes, mystery should always be a part of a woman. I always feel that, and I always tell my queens, be mysterious in some way or the other. You should keep surprising yourself with newer aspects of your personality. Yeah. Opening up layer by layer in a new way. And startling yes. yourself each day by doing certain things that you yourself thought you would never be able to do. Yes, absolutely. So that way you surprise yourself and you start yes. touching every aspect of life in that subtle way that it becomes yes. beautiful. And so thank you for the compliment. Maya aur shayad ye ek karan rehta hai ki hum bade aatur rehte hain agli subah uthkar khud ko sheeshe mein dekhne ke liye. ये एक बहुत बड़ा है. हम तो जानते हैं कि वही चेहरा रोज देखने को मिलेगा, फिर भी हम एक नएपन की तलाश रहती है. बिल्कुल बिल्कुल. और हम एक नए पर्सपेक्टिव के साथ जब उसी चेहरे को देखते हैं तो वो चेहरा भी नया हो चुका होता है. तो जरूर से एक सेंस ऑफ मिस्ट्री अपने पर्सनालिटी में रखनी चाहिए हर क्वीन को. दैट्स अ ब्यूटीफुल इंटरप्रिटेशन ऑफ द वर्ल्ड. जी. सो वेयर डिड दिस जर्नी बिगिन? टेल अस हाउ डिड इट बिगिन. Means yours being a dentist, yours being in a profession जी. like that, and then coming to be a motivational speaker, coming to the rescue of women who have been mentally at unrest, being जी. their savior. जी. चलिए इस बात पे दोबारा वापस आएंगे. Savior. इस बात पे दोबारा वापस आएंगे. लेकिन माया, human mind की एक बड़ी खास बात होती है ना, इंसानी दिमाग की, कि उसे जरूरत से ज्यादा आराम भी नहीं पसंद आता. उसे जरूरत से ज्यादा अगर काम है तो वो कंप्लेनिंग है ही, लेकिन जब हमारी जिंदगी जरूरत से ज्यादा कंफर्टेबल हो जाती है ना, हमारे पास सब कुछ होता है, व्हाट वन कैन आस्क फॉर, तो उसे वो भी पसंद नहीं आता है और इंसान नए चैलेंजेस के तलाश में होता है. मेरे साथ शायद कुछ ऐसा ही हुआ था. मैं बहुत अच्छी जीवन में थी, मेरे लाइफ पार्टनर, मेरी न्यू फैमिली, मेरे बच्चे, एवरीथिंग वाज गोइंग ग्रेट. बट समहाउ आई सफर्ड फ्रॉम अ हार्मोनल इम्बैलेंस ड्यूरिंग माय फर्स्ट डिलीवरी, एंड देयर स्टार्टेड पैनिक अटैक्स. पैनिक अटैक्स एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें इंसान अपने आक्रोश को रोक नहीं पाता और वो बहुत
हर एक के पैनिक अटैक्स अलग अलग किस्म के होते हैं. मेरे केस में मैं बहुत चिल्लाती थी, चीखती थी, बहुत डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देती थी और किसी को उस दौरान हर्ट भी कर सकती थी और फिर मैं बेहोश हो जाती थी सडनली. एंड ऐसे ही एक पैनिक अटैक के दौरान मैंने अपने 28 दिन के बच्चे को भी हर्ट कर दिया था. सो बहुत बहुत बड़े बड़े तूफान की तरह मुझे वो लग रहा था और मेरा आत्मविश्वास बिल्कुल चकनाचूर हो गया था. एंड जब इस बारे में किसी से भी डिस्कस करते, क्योंकि मैं एक खुद भी एक एलोपैथिक डॉक्टर हूँ, डेंटिस्ट हूँ, और एलोपैथी हमारे लिए एक कारण मतलब एक साधन बनती है ट्रीटमेंट का, तो जब भी मैं किसी से डिस्कस करती थी अपने डॉक्टर सर्कल में, एवरीबडी यूज टू टेल मी अबाउट ट्रैंक्यूलाइजर्स, अबाउट वेरियस मेडिसिन, कैसे दबाया जाए. एलोपैथी या कोई भी जो मेडिसिन प्रणाली है वो दबाने में विश्वास करती है. आपके सिम्टम्स को दबा दिया जाता है ताकि आप कुछ समय के लिए एसिम्टोमेटिक या हेल्दी महसूस करें, लेकिन एक्चुअल में तो रूट कॉज जब तक आप नहीं पहुंचेंगे आप कैसे हेल्दी हो सकते हैं रियल सेंस में. तो मुझे वो गवारा नहीं था. मैंने सोचा कोई ना कोई तो और होगी सिचुएशन, कोई ऐसा चीज होगी जिससे कि मैं इसे क्योर कर पाऊं. और फिर मैंने पढ़ना शुरू किया. एंड एज वी से, यू जस्ट नीड टू लुक आउट फॉर हेल्प. हेल्प इज ऑलवेज अराउंड अस, इट्स फ्लोटिंग अराउंड अस इन टोटली एग्री विद दैट. बिल्कुल. मैंने पढ़ना शुरू किया, मैंने बहुत सारे टेक्स्ट पढ़े, मैंने काफी बड़े बड़े लोगों की बातें सुनी, वीडियोस देखे, और सिर्फ ये मैंने अपने आप को सिर्फ नॉलेज गैदर करने में नहीं बल्कि इसे इम्प्लीमेंट करने में भी लगा दिया. एंड एक ऐसा टाइम आया जब एक महीना मेरा बीत चुका था जब मैं इस नॉलेज को इम्प्लीमेंट कर रही थी, धीरे धीरे अलग अलग टेक्निक्स को इम्प्लीमेंट कर रही थी. एंड मैंने देखा कि आई वॉज फीलिंग सो मच वे मोर बेटर देन व्हाट आई यूज्ड टू फील बिफोर अबाउट माई सेल्फ. एंड मुझे ऐसा लगा कि पैनिक अटैक्स एक बहुत छोटी सी समस्या है मेरे जीवन की. अगर वो चलते भी रहेंगे तो मुझे किसी से कोई शिकवा नहीं है, खुद से कोई शिकवा नहीं है, वो होगा, आगे रह जाएगा. और वो उसको मैंने बिल्कुल श्रिंक करके एकदम साइड में उठा के फेंक दिया. एंड मैंने अपने लाइफ के बड़े कैनवस को देखना शुरू किया और उसको उसमें अपने मनपसंद रंग मैंने भरने शुरू किए. सो दिस इज हाउ आई रिकवर्ड स्लोली एंड स्टेडिली. टुक मी अराउंड 2.5 to 3 years to completely come out. और आज भी मैं ये नहीं कह सकती कि मैं वापस पैनिक अटैक्स में कभी नहीं जाऊंगी. मैं नहीं कह सकती क्योंकि ये एक लगातार चलने वाला प्रोसेस है. अपने आप पे काम करना एक लगातार, जैसे आपको हर रोज खाना खाना होता है, आपको अपनी आत्मा अपने दिमाग के लिए हर रोज काम करना होता है. अगर आप कभी भी लेज आउट करके, आप कभी भी आलस में भर के कि नहीं अब मैं एक महीना सिर्फ मूवीज देखूंगी और मैं सिर्फ पॉपकॉर्न खाऊंगी और मैं सिर्फ गॉसिप करूंगी, बिचिंग करूंगी और मैं जो जो गंदे से गंदा मैं कर सकती हूँ वो सब करूंगी, एक महीने में क्या हो जाएगा, आपकी दुनिया फिर से पलट जाएगी. यू वी नीड टू बी कॉन्शियस, वी नीड टू गो अहेड द राइट वे. जब आपको पता चल गया है कि कोई चीज गलत है, आप उसे ना करें, आप उसे सही तरीके से ही करें. So this is the only way and this is how I came out of it myself. And जब मैं खुद बाहर आई, मैंने होश संभाला, इधर उधर देखा, तो मुझे पता चला कि भाई मैं अकेली तो कभी थी ही नहीं, मेरे साथ ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इन्हीं चीजों को फेस कर रहे हैं. और वंस यू गेट आउट ऑफ समथिंग इट बिकम्स योर कार्डिनल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, आप रोक ही नहीं पाओगे. You know, you'll get a constant push. आपको पीछे से हमेशा धक्का मिलता रहेगा, चलो चलो आगे बढ़ो, इसको शेयर करो, है ना. आपने किसी चीज को ओवरपार करना सीखा, अब चलो आगे बढ़ो और शेयर करो. सो मैं खुद को रोक नहीं पाई. I had to share it with people. I had to share it with my queens. I had to be that door, that window through which help is provided to even more people जो मेरी बात समझ सकते हैं, जो मेरी लैंग्वेज समझ सकते हैं. तो इस तरीके से क्वीन इन द मेकिंग शुरू हो गया माया. That was the turning point, right? Mm-hmm. Do you think, Shivangi, when one suffers from some mental kind of turbulence, like you described one, is it about determination? Is it about self-awareness? Is it the only way out to the problem? Or it is kind of an inability which you are not able to move out without medicinal help or without the help from the professionals?
या ये खाली मेरी इच्छा शक्ति पे निर्भर करता है कि अगर मैं किसी तरह की किसी भी मानसिक समस्या से अगर ग्रसित हूँ, अगर मेरी इच्छा शक्ति बहुत मजबूत है तो क्या मैं उससे बिना किसी प्रोफेशनल हेल्प के भी बाहर आ सकती हूँ, जैसा कि आपके केस में हुई? जी जी माया, देखिए कई बार क्या है, इच्छा शक्ति बनने में बहुत समय लग जाता है, और जब तक इच्छा शक्ति डेवलप हो जाती है, वो जो रोग है वो हमारे काफी हिस्से को ग्रसित कर चुका होता है, और उसके बाद इवन इच्छा शक्ति से भी अकेले वापस आना, इट बिकम्स अ रियल यू नो ह्यूमंगस टास्क, बहुत मुश्किल हो जाता है लोगों के लिए। इसीलिए मैं हमेशा जब भी मैं किसी को काउंसलिंग भी देती हूँ, किसी को मदद भी प्रोवाइड करती हूँ, मैं हमेशा कहती हूँ, हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं उनके लेवल को थोड़ा उनका निरीक्षण कर पाऊँ कि ये लेवल कहाँ तक पहुँच चुका है, क्या इनको अब बिना मेडिसिनल सपोर्ट के बाहर निकाला जा सकता है या नहीं, है ना? एंड ये व्हाई डज दिस हैपन इज बिकॉज हम लोग एक्सेप्टेंस में देरी लगा देते हैं कि हमें प्रॉब्लम है, इस चीज को एक्सेप्ट करने में हम देरी लगा देते हैं। आई एग्री। हमें मान लीजिए बहुत अच्छे लेवल पे कोई लेडी बैठी है, कोई क्वीन है जो प्रोफेशनल भी है, पर्सनल लाइफ में भी बड़ी खुश है, मतलब संतुष्ट है, उनके पास सब कुछ है, व्हाट शी कैन आस्क फॉर, एंड स्टिल शी इज फेसिंग दोस टर्बुलेंसेस, शी विल नॉट एक्सेप्ट, जब तक कि उनके चारों तरफ का जीवन तितर बितर ना हो जाए वो एक्सेप्ट नहीं करती है, जिसके कारण प्रॉब्लम क्रिएट होती है। इट्स नॉट अबाउट ओवरथिंकिंग, इट्स ऑल अबाउट कि आप एक समय पर आकर यू पुट योर फुट डाउन दैट यस देयर इज अ प्रॉब्लम, आई नीड हेल्प एंड देयर इज नथिंग रॉन्ग इन टेकिंग हेल्प। आप खुद को पागल करार ना करें, अगर वैसे वाला पागल करार करना है तो हम सब यहाँ पागल हैं, क्योंकि हर एक के अंदर पोटेंशियल है किसी भी समय अपने दिमागी संतुलन को खो बैठने का, और खोते भी हैं। ये क्रोधित होना, गुस्सा आना क्या पागलपन का हिस्सा नहीं है? किसी से इतनी ज्यादा ईर्ष्या होना कि आप उसके फेसबुक पोस्ट भी नहीं देख पा रहे हैं, जल्दी से हटाओ हटाओ आगे कर देते हैं, नहीं नहीं मुझे फोटो ही नहीं देखनी है इस बंदी की, क्या ये पागलपन का हिस्सा नहीं है? आप अगर किसी के व्हाट्सएप मैसेज देख ही नहीं पा रहे हैं, आप उस इंसान से बात करने में, पार्टी में जाके आपको उसके साथ आंखों से आंखें मिलाने में प्रॉब्लम हो रही है, क्या ये पागलपन का हिस्सा नहीं है? तो इस हिसाब से तो पागल आ रही है। लेकिन अपने किसी भी तरह की टर्बुलेंस को आइडेंटिफाई करके उस समय डिक्लेयर करना खुद को, अपने आप को, कि हाँ मैं प्रॉब्लम में हूँ, मुझे इस चीज का सोल्यूशन ढूंढना चाहिए, ठीक है? अब वो उस सोल्यूशन को आप कैसे ढूंढते हैं, आप ओपनली ढूंढते हैं, आप स्टेडली ढूंढते हैं, आप कैसे ढूंढते हैं, वो आपके ऊपर है, आप जितनी जल्दी उसे क्योर करें वो आपके लिए अच्छा है। तो प्लीज डोंट शाय अवे, आस्क फॉर सॉल्यूशंस, आस्क फॉर हेल्प। आई थिंक एक्सेप्टेंस इज द फर्स्ट की टू मूव आउट ऑफ अ मेस, एंड सेकेंडली यू हैव टू स्टार्ट लर्निंग हाउ टू बी एबल टू सी लाइफ इन दैट ब्रॉडर कैनवस। जी जी, एंड जस्ट सी, जस्ट फाइंड आउट व्हाट पोटेंशियल यू हैव विद इन एंड वर्क अकॉर्डिंगली। ट्रू। सो शिवांगी जी, व्हाट इज वुमनहुड टू यू, एंड डू यू थिंक इट्स अ जेंडर बेस्ड कॉन्सेप्ट? वुमनहुड इज डेफिनेटली अ जेंडर बेस्ड कॉन्सेप्ट, बट मैं कहूंगी फेमिनाइन एनर्जी इज नॉट अ जेंडर बेस्ड कॉन्सेप्ट। दैट इज व्हाट आई एम कमिंग टू, या जी, मतलब वुमनहुड ठीक है, वुमनहुड इज ऑल अबाउट विमेन, देयर प्रॉब्लम्स, देयर ओन स्ट्रगल्स, देयर ब्यूटी, देयर पावर, एवरीथिंग, एंड देयर एग्जिस्टेंस, देयर रोल्स वगैरह वगैरह, देयर मिस्ट्री, एवरीथिंग इज अ पार्ट ऑफ वुमनहुड। लेकिन जो फेमिनाइन है वो फेमिनाइन कभी भी जेंडर रिलेटेड नहीं होता है, बल्कि जो हमारे बहुत बड़े बड़े लीडर्स हैं उन्होंने एक अच्छे लीडर को ऐसे ही डिफाइन किया है कि जो लीडर अपने अंदर फेमिनाइन क्वालिटीज को उजागर कर लेते हैं वो एक्सलेंट लीडर्स, बल्कि लेजेंड्स बनते हैं आगे जाकर, है ना? तो क्या होती हैं ये फेमिनाइन क्वालिटीज, है ना? हम सॉफ्ट, थोड़ा खुल के बताइए जी। हम सॉफ्ट हैं,
हम सॉफ्ट हैं का मतलब है कि एक छोटा सा एग्जांपल, जैसे मैं हर रोज फरीदाबाद से दिल्ली जाती हूँ अपने हॉस्पिटल की ओर, और रास्ते में एक टोल आता है, रोड टोल. उस टोल पे मैं अक्सर बहुत ज्यादा मतभेड़, बहुत ज्यादा अग्रेसिव एटीट्यूड्स, बहुत ज्यादा अग्रेसिव लड़ाइयां होते हुए देखती थी. कभी भी लंबी लाइन लगी है, कतार है कारों की, तो आगे पीछे वाले लोग आगे जाके बहुत लड़ाई झगड़ा फसाद हो रहा है, ये सब मैं देखती थी. अभी रिसेंटली 2 महीने पहले उन टोल्स पे इंस्टेड ऑफ मेल्स उन्होंने फीमेल्स को बिठा दिया है. ओके, फीमेल कर्मचारियां आ गई हैं वहां. अब फीमेल जो कर्मचारी हैं उन्होंने सब मतलब बहुत सॉफ्ट होते हैं, एंड दे हैव देयर ओन टैक्टिक्स टू टैकल द सिचुएशंस, है ना. देयर सिंगल स्माइल दैट सॉरी सर, है ना, दे विल नेवर हेजिटेट इन सेइंग अ सॉरी. They will never hesitate in smiling back at you. They will never hesitate in just telling you that please be patient. Two minute, hana. But there is a way, a feminine culture, jo aapko ek bahut badi situation se bhi easily bahar nikal leta hai, hana. Ek tactfulness hoti hai, ek ease of डिसीशन मेकिंग होती है, एक ईज ऑफ मैनेजमेंट होती है फेमिनाइन में, जो शायद अग्रेसिव मेल बिहेवियर समझ नहीं पाता और वो उसे वीक करार देता है, उसे कमजोरी की तरफ जज करती है. लेकिन एक्चुअली इट इज अ वेरी बिग स्ट्रेंथ, एंड एक्चुअली टू डिप्लोमेटिकली हैंडल द सिचुएशंस एंड ब्रिंग आउट द विक्टोरियस साइड ऑफ पीपल अहेड इज समथिंग विच इज कॉल्ड फेमिनाइन, है ना. कि आप दूसरे के अच्छे एस्पेक्ट को बाहर कैसे निकाल के ला रहे हैं, वो फेमिनाइन एनर्जी जानती है. जैसे माँ अपने बच्चों के खूबसूरत एस्पेक्ट को बाहर निकाल लेती है, है ना, तो वैसे ही एक फेमिनाइन एनर्जी कहीं पे भी, किसी भी क्राउड, कितने ही बड़े कम्युनिटी को, उसके अच्छे एस्पेक्ट को निकाल के बाहर ले आती है. तो ये खूबसूरती, ये खासियत हर लीडर में होनी चाहिए, चाहे वो शारीरिक तौर पे एक जनाना है या मर्दाना है, ये हर एक में होनी चाहिए, है ना. और इसे वीकनेस एग्जांपल दैट यू हैव गिवन डज ब्रिंग द पॉइंट होम कि हाउ मस्कुलिन एनर्जी वर्क्स एंड हाउ डज फेमिनिन एनर्जी वर्क. एंड आई थिंक दिस इज अ मैटर ऑफ डिफरेंस, बट आई वुड आल्सो अप्रिशिएट दोज मेन हु आर गिफ्टेड विद दिस फेमिनिन एनर्जी. They are soft and they still have that sway of authority over people because they have this special gift to be able to slip into the skin of other people, empathize with their pains, have a soft approach to their problems. And छोटे छोटे से examples हम बहुत सारे अपनी life में देखते हैं कि अगर हम कहीं जा रहे हैं, parents के साथ कोई बच्चा जा रहा है और किसी बात के लिए अटक गया या रास्ते में गिर गया, तो पापा उसको पहले झिड़केंगे, जोर से खींचेंगे, थोड़ा सा झिड़केंगे, देख के नहीं चल सकते हो वाला बात बोलेंगे. लेकिन मदर बोलेगी लेट मी हैंडल, क्या हुआ बाबू, बस उठाया प्यार से, प्रॉब्लम सॉल्व, बच्चा आगे चल रहा है, एंड ही इज नॉट सेइंग नो टू मूव एनी फर्दर. सो आई थिंक दैट्स द डिफरेंस ऑफ अप्रोच व्हिच कैन बी अप्लाइड टू अ ट्रिवियल एग्जांपल लाइक वन आई गेव एंड अ बिगर एग्जांपल दैट यू गेव अबाउट द टॉल गेट. So I do appreciate those men who are blessed with this kind of feminine energy, that they approach things in a very tender manner and they make people feel special about themselves. And this is how they can get things done in a more miraculous way than they would have been able to get it through some harsh ways that normally male energy is associated to. So here, similar, Maya, I would like to call out the Gen Y and Gen Z women, girls, who are still going into the phase of becoming a woman very soon. The girls today find it very weak to accept their feminine powers and energies. They have developed a sense of aggression inside them. They have somehow, you know, to behave, to feel, and to embrace that power, which the society associates mostly with masculinity, है ना? कि मर्दानगी के साथ associated एक जो power होती है, वो आज की women अपने अंदर बहुत जल्दी inculcate करना चाहती हैं. और
इसका हम एक इसका एक जो खुलासा होता है वो एक ऐसी औरत के साथ होता है जो जिसमें औरतत्व खत्म होता जा रहा है और वो कहीं ना कहीं अपनी एग्जिस्टेंस से दूर जा रही है। जैसे आपने कहा कि हम ऐसे मेल्स को अप्रिशिएट कर रहे हैं जिनके अंदर ये फेमिनाइन पावर्स हैं, वो एक्सेप्टेंस जानते हैं, गलती मानना आता है उन्हें, उन्हें गलती सुधारना भी आता है, उन्हें संभालना भी आता है। रोने से भी कोई परहेज नहीं है, उन्हें किसी के सामने रोने से भी कोई परहेज नहीं है, उन्हें अपना दुख बांटने से भी कोई परहेज नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, उन्हें शेयरिंग से परहेज नहीं है, उन्हें लेने देने से परहेज नहीं है। लेकिन ऐसी दूसरे ही पल ऐसी कुछ औरतों का भी निर्माण होना शुरू हो गया है जिन्हें इन सभी चीजों से परहेज है, जो उनके अंदर नेचुरली इनहेरिटेड है। वो अपनी औरत को मार रही हैं जस्ट टू अटेन दैट काइंड ऑफ पावर इन द सोसाइटी। उनके सर्कमस्टांसेस ऐसे हो गए हैं कि उन्हें पावरफुल बिहेव करने के लिए या पावरफुल फील करने के लिए उन्हें वो चीजों को दबा रही हैं, है ना। जैसे आजकल सो मेनी क्वींस हु आर मदर्स एंड हु आर इन देयर अर्ली 50s और अर्ली 60s, दे अप्रोच मी सेइंग दैट हमारी जो लड़की है वो नए घर जाके वो होना ही नहीं चाह रही है, वो उनके साथ ढलना ही नहीं चाह रही है, या बच्चे शादी ही नहीं करना चाह रहे हैं, उन्हें अपनी फ्रीडम हैम्पर होती नजर आती है, वगैरह वगैरह। देयर आर सो मेनी थिंग्स व्हिच आर गोइंग अगेंस्ट सम ब्यूटीफुल इंस्टीट्यूशंस। सोसाइटी का मतलब ये नहीं है कि वो आपको सिर्फ खराब ही चीजें देती है, कुछ बहुत प्यारी और ब्यूटीफुल चीजें भी हैं सोसाइटी में जो आप एम्ब्रेस कर सकते हैं हैप्पीली, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आप उन्हें गलत समझने लग पड़े हैं। आप अपने अंदर के एक ब्यूटीफुल एस्पेक्ट को मार रही हैं। प्लीज ऐसा ना करें एंड ट्राई एंड डेल्व डीप इन टू द ब्यूटी ऑफ बींग अ वुमन, ऑफ हैविंग दैट फेमिनिज्म इनसाइड यू, है ना। वो टटोलने की जरूरत है। That's true. When we say there are girls who, under the pressure of the circumstances, are sometimes putting on that male power, or they pretend to be powerful, or it becomes necessity for them to mask that masculinity. Right. So we should appreciate those women as well. But on the other hand, as you said, ki purushatva bhi purush mein hona zaruri hai aur stritva bhi stri mein hona zaruri hai. और मेरे ख्याल से दोनों चीजें दोनों में ही होना बहुत जरूरी है। एट टाइम्स व्हेन आई एम डाउन इन द डम्प्स एंड आई नीड टू टेक सम डिसीजंस एंड देयर इज नोबडी एल्स आई कैन लुक अप टू, देन आई हैव टू हैव दैट मैनहुड इनसाइड मी, आई हैव टू हैव दैट पावर इनसाइड मी, आई हैव टू हैव दैट फोर्टिट्यूड इनसाइड मी दैट आई कैन स्टैंड ऑन माय ओन रादर देन लुकिंग फॉर अ मेल टू कम एंड गिव मी सपोर्ट टू गेट अप। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। एंड सेकेंडली, इफ आई एम अ मेल, इट्स नॉट नेसेसरी दैट आई हैव टू I have to rule the world by the power that I have, or when I'm wearing pants, then only I can do that. Right. So even when I'm wearing a sari and I'm an incarnation of beauty and mystery and softness and soft power and whatever symbolizes a womanhood, even then I can have my power exercised. It's all about how I carry myself. It's all there in my mind, the way I carry it. बिल्कुल बिल्कुल माया। Remaining quiet, not letting other people know how you feel, not asking for help. So there are some women, as we just discussed, they think this is their strength. They won't let other person have an inkling what is going on inside them, although their entire world is falling apart. And it's only when they have been subjected to some mental issues, when the things have gone above the head and it wasn't controllable anymore, then people come to know, oh, this was what she had been going through. But why does she need to hide all that? Why can't she share what she actually is going through? And why does she think it's weakness to do that? Mm-hmm. Maya, again, it is our age-old system. अगर हम बात करें किसी भी पुरानी स्त्री के साथ बैठ के, पुरानी यानी जो आज इस जन्म के हिसाब से पुरानी हो चली हैं, कोई 80 वर्षीय है, कोई 85 वर्षीय स्त्री हैं, उनके साथ बैठ के अगर आप बात करेंगे तो वो बहुत गर्वित होके हमें बताती हैं कि कैसे जब उन्हें पीरियड्स होते थे वो किसी को
भनक तक नहीं लगने देते थे कि उनके पीरियड्स हैं। कैसे जब उन्हें प्रेग्नेंट थी वो और उन्हें अप्स एंड डाउन होते थे मूड्स या इमोशनल या मेंटल या फिजिकल, तो वो किसी के भी पास मदद मांगने नहीं जाती थी और अपने आप को संभालना आता था उन्हें। उनका जो जीवन है वो अपने आप को, मतलब उन्होंने कैसे कभी भी खुद के ऊपर ध्यान नहीं दिया या उन्होंने कभी खुद की परवाह नहीं की और हमेशा वो परिवार के लिए अपने आप को कुर्बान करती चली आई, अपने हेल्थ को कुर्बान करती चली आई, क्योंकि उसमें एक ईगो बूस्ट था। अगर हम इसको ध्यान से समझें, है ना, जब हम कहीं ना कहीं लाइफ में जाके किसी मोमेंट पे किसी चीज को इस तरीके से उजागर कर पाए कि देखो मैंने ये बलिदान दिया तुम्हारे लिए, है ना, ये मैंने नहीं किया, आई वॉज लीस्ट बॉदर्ड, देयर इज अ सेंस ऑफ प्राइड इन इट। एक प्राइड होती है कि वो बूस्ट होता है कि देखो मैंने कितना बड़ा काम किया, है ना। लेकिन उस माइन्यूट ईगो बूस्ट के लिए, उस माइन्यूट प्राइड के लिए जो चला आ रहा है बहुत सालों से, एक इनबिल्ट है ना, उसके लिए हम कितना बड़ा हिस्सा अपनी जिंदगी का खो देते हैं। हम कहाँ आराम से जहाँ 80 साल तक हेल्दी फील कर सकते हैं, शायद 90 साल तक, शायद 100 इयर्स तक अगर हमारी एज है तो हो सकता है हम ताउम्र बहुत हेल्दी फील कर पाए, हम आराम से चल पाए, आराम से स्ट्रेट बैठ पाए, आराम से अपने आप को अंदरूनी तरीके से बड़ा सशक्त महसूस कर पाए। लेकिन वहीं पे औरतें जैसे ही 40-45 का कगार क्रॉस करती थी वो इतने ज्यादा झूझ जाती थी, इतनी ज्यादा अपने आप में मतलब संकुचित हो जाती थी, उनकी हेल्थ इतनी ज्यादा कॉम्प्रोमाइज हो जाती थी पहले के औरतों की कि वो मतलब रोजाना के कार्यकाल में ही अपने आप को बड़ा कॉम्प्रोमाइज फील करने लगती थी, है ना। एंड उन्हें फिर धीरे धीरे 55-60 तक बच्चों की शादियां हो गई एंड फाइनली द लेडी इन द हाउस हु इज द एल्डर वन gets completely dependent on the younger women and they start expecting those younger women to behave exactly in the same way as they have behaved, as they have sacrificed, as they have kept quiet. And this is a vicious cycle which goes on. True. It's a completely vicious cycle which goes on. And is cycle ko kahin na kahin to break karna padega. Kya aapke andar himmat hai ki aap apna cycle break kar paayenge? जो आपके साथ हुआ उसमें से जो अच्छी चीजें हैं वो आप आगे बढ़ा पाए और जो बुरी चीजें हैं जो आपको लगता है कि नहीं ये बोलनी चाहिए थी, किसी एक टाइम पे मुझे यहाँ पे डिक्लेयर करना चाहिए था कि मैं कंफर्टेबल नहीं हूं, कि मुझे ये काम नहीं करना, कि मुझे इस तरह से नहीं जीना है, है ना। तो क्या वो चीजें आप आगे अपनी जनरेशन को अलाउ कर रहे हैं बोलने के लिए, उनकी बातें समझ पा रहे हैं? वो आपको कहीं ना कहीं एक कॉन्शियसनेस, एक माइंडफुलनेस डिवेलप करनी पड़ेगी। And this is how the cycle is broken down. This is how the viciousness is eradicated. है ना? When I see that, please continue. जैसे मैं अपनी पर्सनल लाइफ में ये बात अपने सास से सीखती हूँ, मेरी सासू माँ, वो केवल 5वीं पास है माया, एंड हरियाणा के एक बहुत ही छोटे जिले को बिलोंग करती है। और जब मेरी शादी हो रही थी मुझे एक्चुअली डर लग रहा था कि मैं एक छोटे जिले में मैरी हो रही हूँ और क्या होगा आगे, किस तरह की मेंटालिटी होगी, क्या सोच होगी। तो मैं देखकर हैरान रह गई जब पहले ही दिन उन्होंने मुझे बिठाया और उन्होंने मुझसे पूछा तुम्हारा फेवरेट हीरो कौन है, एंड मैं I was clueless कि ऐसे कैसे बोलना है, मतलब am I supposed to say her my husband's name कि नहीं वही मेरे favorite hero हैं, जो भी हैं वही हैं, क्या बोलना है, मुझे कैसे, supposed to be a trap, is it supposed to be a trap or what am I supposed to do? And she said चलो तू छोड़, तू मेरा favorite hero सुन, my favorite hero is अमिताभ बच्चन, and मुझे ऐसा लगता है कि तू ही मुझे अमिताभ बच्चन से मिलवा सकती है शिवांगी, क्योंकि तू है ना, तेरे अंदर मुझे वो दिख रहा है कि तू केबीसी में जा सकती है। एंड उन्होंने फर्स्ट में मुझे बोला यू नीड टू गो इनटू केबीसी और जैसे ही कौन बनेगा करोड़पति के लाइंस खुलेंगी तूने उनके लिए जल्दी से रजिस्टर कराना है और मैं तेरे साथ चलूंगी एंड वी विल डांस टुगेदर। यू डिड इट एंड इट वाज ऑल हर इच्छा शक्ति, लेट मी टेल यू, वो सब उनकी इच्छा शक्ति थी, उनका एक
एक इतना सकारात्मक पुश था मेरे लिए, एक इतना हमेशा वो इतनी मोटिवेटिंग रही है मेरे लिए। आज भी जब मैंने उनको कहा कि हाँ मेरा एक इस तरह का लाइव इंटरव्यू है, सो शी सेंट मी ऑफ एट अराउंड 4, शी सेड दैट ड्रेस अप नाइसली एंड तुझे कुछ पढ़ना है, तुझे कुछ सोचना है, कुछ मेडिटेट करना है, कर ले, लेकिन दिस शो शुड रॉक एंड यू नो एंड यू डोंट एक्सपेक्ट एकदम सडनली या समय के साथ इतना चलना और इतना बदलाव है ना, इतनी तेजी का बदलाव। तो मैं कुछ साल जब बीत गए, मैं उनके साथ बैठी थी और मैंने कहा कि आपको कभी भी ऐसे नहीं लगा कि मैं मिसेज इंडिया के लिए जा रही हूँ, वहां स्विम सूट राउंड होगा, मेरी बहू को लोग देखेंगे स्विम सूट में और अजीब लगेगा। कहते बेटा वहां तो सभी ने वो पहन रखा होगा, तूने भी पहन लिया तो कौन सी पिक भूल है, मतलब ठीक है तूने भी पहन लिया, सभी वैसे घूम रहे हैं, तू भी वैसे घूम ली, कोई बात नहीं। सो यू नो वी हैव सम वेरी हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशंस एंड this somehow made me realize the meaning of true beauty. ki asli sundarta kya hai, asli sundarta hai dusre ko khud ke sath sath dusre ko space dena, hai na, aapka rishta, aap is dharti par jitna samay bita rahe hain, aap dusron ko kitna mauka de rahe hain wo hone ka jo wo hona chahte hain, kitna mauka de pa rahe hain aap, है ना, कितना स्पेस दे पा रहे हैं आप लोगों को, अपने रिश्तों को, अपने चारों ओर आप कितनी ब्यूटी बिखेर पा रहे हैं, कितने लोगों को मदद कर पा रहे हैं। एक तरह से उन्होंने मेरी मदद की ना, उन्होंने मुझे हमेशा मदद किया इस चीज से बाहर निकलने में जो मुझे मेंटल प्रॉब्लम थी। उन्होंने फॉर दैट अमिताभ बच्चन प्रोग्राम कौन बनेगा करोड़पति, यस यस यस, वी बोथ रजिस्टर्ड टुगेदर एंड कॉल किया उसी दिन और उन्होंने कहा कि देखो मैंने सुना है कि वो आउट हो गया है, तुम अभी की अभी करो। एंड दैट वाज द फर्स्ट ईयर 2014 जब ऐप रिलीज हुई थी, एक स्पेशल ऐप थी सोनी लिव की जिसके थ्रू हम रजिस्टर कर सकते थे। सो आई रजिस्टर्ड द फर्स्ट डे इटसेल्फ एंड आई स्टार्टेड रिसीविंग देयर फोन कॉल्स एंड फिर वो आगे से आगे बात बढ़ती गई और यू कैन ऑलवेज सी माय मदर इन लॉ इज डांसिंग ऑन हर चेयर व्हेन आई वाज वॉकिंग विद मिस्टर बच्चन द रैंप वॉक, शी वाज डांसिंग। प्लीज सेंड मी अ लिंक थेरॉफ, आई वुड लव टू वॉच इट। यस डेफिनेटली आई विल शेयर विद यू। सो शी वाज क्लैपिंग एंड डांसिंग ऑन टॉप ऑफ हर सीट, यू नो, द एंटायर टाइम आई वाज टेकिंग अ वॉक विद मिस्टर बच्चन। सो इट वाज सो मार्वेलस, इट वाज सो वंडरफुल। And I think she is the queen I should salute, because she is the queen. Yes. And when you say, when you talk about old women, or when you say old, जो औरतें जो अब पुरानी हैं, तो मैं अगर अपने उस कवित्री वाले मोड में जाऊं तो मुझे लगता है कि औरत कभी पुरानी हो ही नहीं सकती। It's all about the mind that always remains fresh, and I am as old as I allow myself to be. Yes. And absolutely. I see myself 80 and 90 and still dancing like nobody is watching me, doing things that I love to do, looking forward to a life that is full of desires and still moving on. So I think hum kabhi purane ho nahi sakte, it's all about our mental age, not physical age, because the wrinkles also tell upon our face and our body only when we stop finding beauty in them. Yes, very true. Very true. There are certain beautiful comments I'd like to pick from my audience side. Mukta Bhardwaj is saying, and we are going a little back where you started, and these things are associated to that thread, so let me pick them. So true, I have seen many girls saying, main jaunga, main khaunga, main ye karunga. Kahin na kahin unke dimag mein ye hod hamesha hoti hai ki mujhe bhai jaisa banna hai, या मुझे अपने पापा जैसा बनना है, या मुझे अपने हस्बैंड से आगे निकलना है, मुझे अपने बॉयफ्रेंड से आगे निकलना है, मुझे अपने क्लासमेट्स में जो बॉयज हैं उनसे ज्यादा अच्छा ट्रीटमेंट चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात, बेसिक बात, कि मुझे उनसे आगे निकलना है का मतलब है कि मैं आज ये मान के बैठी हूँ कि मैं उनसे पीछे हूँ। अगर मैं ये ही नहीं मानती कि मैं उनके पीछे हूँ, अगर मैं ये जानती हूँ कि मैं उनके समतुल्य हूँ, मैं खुद को अपने आप को वो दावा, वो जगह देके चलती हूँ कि आई एम एन इक्वल टू देम, तो व्हाई डू आई हैव टू रन, व्हाई डू आई हैव टू रन दिस रेस टू एक्सेल देम? ट्रू। व्हाई कांट वी गो टुगेदर? व्हाई कांट आई रीच माय पोटेंशियल हाइट एंड लेट देम डू देयर वे? लेट मी फ्लावर माय वे, लेट देम ब्लॉसम देयर वे। सो आई डोंट थिंक वी नीड टू अक्वायर द मैनरिज्म ऑफ
boys to feel ourselves more powerful. Or as Shelley is also saying, ki girls have also started abusing because they just want to feel that they are brought up in the same kind of a liberal attitude and their parents have been treating them equal. So if equality is there, let's bloom the most beautiful way. Right. Very beautifully said, Maya. There are certain questions from our audience. Shall I pick? Yes, definitely. We'll continue with our questions. And let me pick a few questions from the audience side. अंतरा दत्ता का प्रश्न था. ये सवाल हमारे पास पहले से आ चुके थे, जिनमें से कुछ I have written down and I am discussing them with my guest. How to handle the mood swings of a teenager? Teenager के mood swings हमारे mood swings से कोई अलग नहीं होते हैं. And as I said, giving space and understanding. Understanding is not hovering over your teenager girl or boy, you know, all the time, or helicoptering them, seeing them ki wo apne alag alag moods mein kya kya kar rahe hain. It's all about giving them their space. They have just started to become an adult. Teenage ka matlab hi ye hota hai, ek transformation phase hota hai bachpane se bade ki aur jaane ka. To jab wo कुछ नया एक्सप्लोर करते हैं खुद के बारे में, अपनी फीलिंग्स के बारे में, अपने इमोशंस के बारे में, जब उनका मूड रिसेप्टिव है, जब वो खुले हुए हैं आपकी बातों की ओर, आपकी अंडरस्टैंडिंग, आपके लेसन्स की ओर, आप जरूर उनसे बात कीजिए और अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस उनके साथ शेयर कीजिए. उनकी चीजों में इन्वॉल्व होने की कोशिश कीजिए. फॉर एग्जाम्पल, इफ योर बॉय और योर गर्ल दे आर इन्वॉल्व इन अ गेम, मान लीजिए वो वीडियो गेम ही कर रहे हैं और वो वीडियो गेम आपको समझ नहीं आ रहा है, वी यूजुअली टेंड टू जस्ट लीव देम अपार्ट विद देयर काइंड ऑफ लाइफ और हम अपने लाइफ में बिजी हो जाते हैं. वहीं पर एक कम्युनिकेशन गैप क्रिएट होने लगता है. आप चाहते हैं कि वो आगे बढ़ के आपकी बातें समझें, आपकी बातों को माने, जैसे कि वो अपने बचपने में करते आए हैं, है ना, पिछले 10 साल 12 साल तक करते आए हैं. आपके लिए वो ट्रांसफॉर्मेशन थोड़ा सा अजीब होता है, लेकिन आप भी तो अपनी तरफ से कोई खास एफर्ट नहीं दिखा रहे हैं. आपने क्या उनके वीडियो गेम को सीखने की कोशिश की, उनके साथ उनका पार्टनर बन के उस गेम को खेलने की कोशिश की? फॉर दैट मैटर, क्या आपने कोशिश की कि वो जहाँ जाते हैं, बार बार जाते हैं, किसी किसी मूवी को देखना चाहते हैं या कहीं घूमने जाना चाहते हैं, आर यू अवेलेबल टू गेट इन्वॉल्व विद देम? आप खुद अगर कुकिंग कर रही हैं, क्या आप कोशिश कर रही हैं, चेष्टा कर रही हैं कि आप अपने यंग बॉय या गर्ल को अपने साथ कुकिंग में इन्वॉल्व करें, उनकी फेवरेट डिशेस उन्हीं को सिखाएं बनाना, उनके साथ मिलकर बनाएं? इस तरह के छोटे छोटे एफर्ट्स होते हैं एवरीडे लाइफ के, जो एक्चुअली हमारी इन्वॉल्वमेंट और हमारी नज़दीकी को हमारे बच्चों के साथ बढ़ाते हैं. एंड समहाउ अल्टीमेटली आर किड्स, they get a lot of space to express themselves. तो जब उनका मूड खराब होगा, वो अपने आप को खुल के एक्सप्रेस कर पाएंगे. और सामने से अगर आप एक स्टेप पीछे लेकर उन्हें वो फील्ड ऑफ एक्सप्रेशन देंगी, तो वो बहुत जल्दी आके किसी गलत वार्तालाप के लिए आपसे सॉरी भी बोलेंगे, क्योंकि दे आर स्टिल इन द फेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग देयर ओन मूड्स, कि वो किस मूड में कैसे बिहेव करते हैं. वो अभी खुद ही उस चीज को समझने में लगे हुए हैं. उसके ऊपर से अगर हम उनको भारी भरकम डांट और बहुत बड़ा सा लेक्चर दे देते हैं, तो वो उनका पूरा प्रोसेस डिस्टर्ब हो जाता है. सो आई फील दिस इज द वे. आई थिंक इन्वॉल्विंग इन म्यूचुअल इंटरेस्ट ऑन बोथ पार्ट्स. इफ आई लव समथिंग इन इफ आई एम गेटिंग द हेल्प ऑफ माय टीनेज डॉटर टू डू ऑल दोस थिंग्स दैट आई ऑलवेज वांटेड टू डू, but somehow how or the other I had certain fears, certain apprehensions, certain insecurities, and right. She comes out as a savior of mine and giving me that inculcation of that feminism inside, that this is how it should be, and why do you feel insecure, I'm there with you to stand by you. So the role can be reversed at that time. I'm learning from my daughter, I'm learning from my son. True. And when I'm facing certain technical glitches, it's my son who's coming to my rescue, has been teaching, is trying his best to teach me certain things. And at times he also loses his temper. Ki, I have told you this thing many times. And then I remind him beautifully that I had to make him understand how to spell an A thousands of times.
And this was the daily group work. And we used to do it all together. And I used to hold his hand to do those things. So I think this role reversal is a beautiful thing when it comes to teenage. It can be materialized more and more, realized more and more on both parts, by parents as well as by children. But I think there has to be a healthy balance between the things where we get involved with them. As you gave the example of playing video games with them or resorting to the things that they love to do, trying to find an involvement, giving them time, sharing things with them, asking their reactions on certain things that have been happening in their life and I'm not aware of. But there comes a point where I should not be over-involving and forgetting who I am. अगर मैं अपनी उम्र में एक 14-year-old girl की तरह बिहेव करूंगी तो उसके प्लस और माइनस मुझे दोनों पता होने चाहिए बिकॉज आई हैव दैट मच एक्सपीरियंस इन माई सेल्फ आई हैव रीप दैट हार्वेस्ट दैट आई नो वेदर सर्टन स्टेप इज गोइंग टू बी डिजास्ट्रस टू माई डॉटर और माई सेल्फ इफ आई ट्राई टू इमिटेट जस्ट टू गिव एन इम्प्रेशन टू माई फ्रेंड दैट आई एम अ कूल मम्मा आई कैन नॉट से येस टू एवरीथिंग सो दिस इज हाउ इट इज विद देम Just yes. to be framed as good children, they need not say anything. They need not say yes or affirm to whatever I ask them to do. Because as you said in your mother-in-law's example, here again that comes to exercise that we should give other people space. True. These children have come through us, but they are not us. They are different. They have their own life, they have their own mental status, they have their own choices. True. And the only thing that we can do as parents to teenagers is to make them, enable them to be able to take their decisions in the right way, thinking all the pros and cons of the same. Sure. The another question I get from Nandini is, I avoid to be angry when it is necessary to be angry at times. And later on, I feel disappointed that I didn't do that. And I start crying. Why? Nandini, as I said, we should never, हमें ना कभी भी अपने किसी भी expression को दबाना नहीं चाहिए, है ना? Civilization के नाम पे हम अपने अंदर की बहुत सारी चीजों को दबा बैठते हैं. हम उन्हें ऐसे ऊपर से मतलब बहुत बड़ा उनके ऊपर एक पत्थर रखते हैं, उन्हें दबा देते हैं. अपने इमोशंस को दबाते हैं, कई बार अपने एंगर को दबाते हैं, कई बार जहां रोना चाहिए वहां रोते नहीं, जहां बोलना चाहिए वहां बोलते नहीं. मैं सिर्फ इसके अंदर, अगर आप मेरी बात थोड़ी सी समझ पाए, कि आपको जो भी करना है, आपको चिल्लाना है, चीखना है, कुछ बोलना है किसी से, चुप रहना है, शांत रहना है, हंसना है, मुस्कुराना है, जो भी करना है, जस्ट बी अ विटनेस टू योरसेल्फ ऑलवेज. आप जो भी कर रही हैं, आपके मन में यहाँ एक गुब्बारा सा उठा, वो ऊपर आ रहा है, गले में आ गया, बहुत कुछ दबा रही हैं, जस्ट लुक एट एनीथिंग विच इज हैपनिंग इनसाइड यू एंड आउटसाइड यू. ऑलवेज मेक योर अवेयरनेस अ डबल साइडेड एरो. अगर आप कहीं देख रहे हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मैं अपने लैपटॉप के कैमरा में देख रही हूँ, सो आई शुड बी अवेयर दैट द कैमरा इज ऑल्सो लुकिंग एट मी. एंड हाउ एम आई लुकिंग? हाउ एम आई स्पीकिंग? How is my hand moving? How am I feeling inside myself? Am I feeling any sense of discomfort? Or am I feeling peaceful? What am I feeling right now? This state of consciousness, mindfulness, will slowly take you out. आपको किसी भी तरह की जो disruptive decision makings होती हैं, कहीं पे आपको लगता है कभी जरूरत से ज्यादा चुप रह गए, कहीं जरूरत से ज्यादा बोल गए, ये सारी चीजें धीमे धीमे करके कम आनी शुरू हो जाएंगे. ये किसी के समझाने से या अपने आप को गिल्टी फील कराने से, अपने आप को कोसने से, दूसरों को आरोपित करने से नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं होने वाला है. आपको खुद अपने हाथ में कमांड लेना पड़ेगा, आपको खुद अपने ऊपर एक लगातार नजर रखनी होगी, बस शांति से. वो नजर सही या गलत नहीं बोलती है, वो नजर सिर्फ देखती है. जस्ट लाइक अ चाइल्ड, यू आर लुकिंग एट योर सेल्फ, वॉट यू आर डूइंग, हाउ यू आर फीलिंग. और जैसे क्लासरूम में जब मॉनिटर देख रहा होता है या टीचर देख रही होती है, तो बच्चे कैसे एकदम से, दे जस्ट स्टार्ट बींग द स्टूडेंट दे शुड बी.
बिल्कुल वैसे ही जब हमारी खुद की नजर हम पर होती है ना, तो हम चाह कर भी कुछ गलत काम नहीं कर सकते। गलत इन द सेंस, कोई भी काम गलत या सही आपके दृष्टिकोण से नहीं, बल्कि जो डिविनिटी के हिसाब से गलत या सही है, जो होना चाहिए वो बिल्कुल वैसे ही होगा। हो सकता है उस सिचुएशन में आपके लिए चिल्लाना सही हो तो आप चिल्लाएंगे, हो सकता है उस सिचुएशन में आपके लिए बड़ी शांति प्रियता से उस बात को समझना सही हो तो आप वैसा करेंगे, लेकिन जो जैसे होना चाहिए फॉर ओवरऑल वेलफेयर एंड बेनिफिट ऑफ द इंटायर इकोसिस्टम ऑफ द इंटायर कॉस्मोस, इट विल हैपन इन दैट वे इफ यू विल कीप एन आई ऑन योरसेल्फ। बस अपने आप को देखना है हर मोमेंट, ये करना ज्यादा मुश्किल नहीं है। हाँ थोड़ा सा टायरिंग होता है क्योंकि हमें आदत नहीं होती है इतनी सजगता से जीने की, लेकिन अगर हम करना शुरू करें तो महानुभाव बोलते हैं कि अगर हम दिन के 10 मिनट भी खुद को देखते हुए जी लें तो अगले दिन लोग आपके सामने हाथ जोड़कर झुकना शुरू कर देंगे, क्योंकि इतनी बड़ी भीड़ में शायद ही कुछ मुट्ठी भर ऐसे लोग हैं जो अपने आप को देखते हुए जी पाते हैं, माइंडफुली जी पाते हैं। इंट्रोस्पेक्शन, इट इज सेल्फ विटनेसिंग माया। इंट्रोस्पेक्शन में एक राइट और रॉन्ग होता है, आई एम नॉट सेइंग राइट एंड रॉन्ग, इट्स अबाउट दैट पॉजिटिव अप्रोच टू जस्ट सीइंग योरसेल्फ। आपको राइट रॉन्ग करने की जरूरत ही नहीं है, हम पूरा दिन राइट रॉन्ग में फंसे रहते हैं। वी कीप ऑन जजिंग आवरसेल्फ एज वेल एज अदर पीपल, वेदर दिस इज राइट, वेदर आई वाज राइट, वेदर आई वाज रॉन्ग। नो, विटनेसिंग इज एब्सोल्यूटली अवे फ्रॉम राइट एंड रॉन्ग, है ना। सिर्फ आपको खुद को देखना है, आप सिर्फ खुद को देखिए जो आप कर रहे हैं। मान लीजिए आपके मन में किसी के खिलाफ कुछ गलत विचार आया, जस्ट 2 मिनट्स एंड जस्ट सी दैट थॉट इनसाइड योर माइंड, इनसाइड योर बीइंग, व्हाट यू आर थिंकिंग अबाउट द अदर पर्सन, जस्ट सी दैट। इट माइट बी राइट, इट माइट बी रॉन्ग, इट माइट नॉट बी एनीथिंग, इट माइट बी न्यूट्रल, लेट इट बी, जस्ट सी दैट एंड लेट इट, जस्ट उसको बस घुल जाने दीजिए। कोई भी चीज ईश्वरीय तत्वों के हिसाब से सही गलत नहीं होती है, सिर्फ उसे घुलने की जरूरत है, अपने आप को देखने की जरूरत है। माइंडफुलनेस इज ऑल अबाउट विटनेसिंग ईच एंड एवरी एक्ट, थॉट एंड फीलिंग ऑफ योरसेल्फ, विटनेसिंग, नॉट जजिंग, जस्ट विटनेसिंग। या देयर इज अ ब्यूटीफुल डिफरेंस बिटवीन विटनेसिंग एंड जजिंग, राइट। We do not need to police others. We do not need to police ourselves or to punish ourselves if we have done something under the moment of the pressure. Right. And we have to just float on with the current of life and take the decisions with a mindfulness and a watchfulness. Right. But I totally agree, and I'm intrigued by the comment Mukta Bhardwaj has given. She's saying actually we should not express the anger. Rather, we should express the anger for the right person concerned. Because if that is the emotion I'm having at a particular moment, let it be directed to the person who is concerned with it. क्योंकि ये चीज तो बच्चे भी महसूस कर लेते हैं, कोई भी महसूस कर लेता है कि आप उसका गुस्सा मुझ पे निकाल रहे हो. Because this is how it comes out of your body. Because once you are suppressing yourself with a negative emotion, it has to be resolved somewhere if it's not getting any proper way of getting resolved, then it has to come out to other people. You'll give vent, you will be ranting, and other people will be subjected to that. So if I have any problem with you, if I'm nursing any grudge against you, if your action somehow ruffles my feathers, I have to say that right there in the most calm and peaceful way. Or at times I think if I need to just tear my head apart and shout it, let me do that for God's sake, because that is also again giving space to the other people in that particular moment. कि अगर आपने वो गुस्सा कर लिया, अगर आपने वो negative emotion निकाल दिया, तो वो venomous नहीं होगा आपके अंदर, खुद के लिए venomous नहीं होगा, क्योंकि वो नहीं तो कहीं और निकलेगा. और इस बात में कोई मर्यादा नहीं है, weakness नहीं है, strength नहीं है कि मैं अपने emotions को छुपाऊं या suppress करूं. बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं माया. ये एक बहुत ही लंबे टॉपिक का एक बहुत ही छोटा सा कोना है जो हमने टच कर लिया है. एक्चुअली इवन उस इंसान के सामने या किसी भी अन्य के सामने जब हम चिल्लाते हैं या अपने इमोशन को बर्स्ट आउट करते हैं, एक अन
डायरेक्टेड वे में. जब क्रोध बाहर निकलता है उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता है. क्रोध को डायरेक्शन दे के बाहर निकालने के बहुत सारे तरीके होते हैं. जब वो बिना डायरेक्शन के बाहर निकलता है, हमें लगता है कि वो सामने ये इंसान खड़ा है, हम तो उसी की तरफ डायरेक्ट कर रहे हैं, लेकिन नहीं, वो आगे से आगे वो ऊर्जा मल्टीप्लाई होती चली जाती है. जब कोई इंसान है, आपने उसकी पेन बॉडी को टच कर दिया, आपने उसके अंदर की सेंसिटिविटी को जगा दिया, आप किसी की तरफ चिल्लाएंगे तो वो इंसान, ऑब्वियस सी बात है, वो इंसान शांत नहीं रह पाएगा, उसके अंदर एक अलग टर्बुलेंस क्रिएट होगी. तो ये एक साइकिल की तरह आगे बढ़ता जाता है, आप समझ रहे हैं, ये कहीं पे रुकता नहीं है. हमने ये सोच लिया आम भाषा में कि हमने अपने अंदर के पॉइजन को बाहर निकाल दिया, हम तो सही हैं, लेकिन नो, वी आर अ पार्ट ऑफ द होल, वी हैव स्टार्टेड अ वेव. वो वेव जो है उसका जो असर है वो सब पर आकर पड़ता है. तो इसके अंदर ही बहुत सारे ऐसे आध्यात्मिक प्रैक्टिकल टेक्निक्स होते हैं जिसके थ्रू हम अपने गुस्से को बहुत सुंदरता से रीडायरेक्ट कर सकते हैं. और फिर जो हम दूसरे इंसान को कहना चाहते हैं, जैसे मुक्ता, हाँ मुक्ता जो कह रही है, मुक्ता भारद्वाज, कि हम दूसरे इंसान को कहना चाहते हैं, एक्सप्रेस करना चाहते हैं अपना एंगर, उसे समझाना चाहते हैं अपना एंगर, तो वो हम एक रिस्पॉन्स की तरह उसे समझा सकते हैं कि हम, हमें ये बात सही नहीं लगी और मैं आपसे इस बात में वाकिफ नहीं खाती, है ना. लेकिन जब तक हम उस जो अंदर बबूला उठ गया है, जो अंदर एक तूफान है, उसको रीडायरेक्ट नहीं करते हैं प्रॉपरली, आप किसी भी हालात में रिएक्शन को रिस्पॉन्स में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे. ठीक, तो ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, फिर कभी जरूर से वी विल टॉक अबाउट टेक्निक्स ऑफ मैनेजिंग आर ओन एंगर एनर्जीज इन अ वेरी फ्रूटफुल वे, वी कैन डेफिनेटली टॉक अबाउट इट. लेकिन इट कुड बी फ्रूटफुल, इट कुड बी रैशनल, इट कुड बी एक्सप्रेस्ड इन अ काम वे, बट आई थिंक द डिसएग्रीमेंट हैज टू बी एक्सप्रेस्ड. Yes. Otherwise, you are suppressing your own self. Yes, definitely. Another question I have from Nigar. We all know our priorities, but to set them up in the right way that directs a brain and work, how do we achieve that? हाँ, हमें अपनी priorities पता होती हैं, लेकिन हम कई बार दूसरों की वैलिडेशन के लिए अपनी प्रायोरिटीज को ऊपर नीचे कर देते हैं. इसका सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप लिखें, जितना हो सके अपने विचारों को, अपनी प्रायोरिटीज को जॉट डाउन करें, एक लिस्ट बनाएं जो आपकी प्रायोरिटीज हैं, आप क्या क्या करना चाहती हैं लाइफ में, एक दूसरी लिस्ट बनाएं उन चीजों की जो आपको करने की जरूरत नहीं है लेकिन आप फिर भी करनी है. जैसे फॉर एग्जाम्पल, घड़ी घड़ी फोन उठा के सर्फिंग करने, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप चंद लोगों से जो आपकी लाइफ में नेगेटिविटी लाते हैं, केवल और केवल सोसाइटी के प्रचरण को फॉलो करने के लिए आप उनके साथ रिलेशनशिप डेवलप कर रही हैं, रोजाना उनसे बात कर रही हैं, खुद अपने आप को नेगेटिविटी का एक शिकार बना रही हैं. देयर आर मेनी थिंग्स विच आर यूजलेस, मीनिंगलेस, रादर दे आर डिस्ट्रक्टिव, है ना. उन चीजों को हटाना और जो नई अच्छी चीजें, सुंदर चीजें आप डालना चाहती हैं, उनको डालना अपने लाइफस्टाइल में. दिस इज अ वेरी गुड वे ऑफ मेंटेनिंग योर प्रायोरिटीज ऑप्टिमली. दिस इज व्हाट अगेन माइंडफुलनेस, राइट? अगेन इट्स ऑल अबाउट माइंडफुलनेस. यस, एब्सोल्युटली. राखी आस्क, हाउ टू बी हैप्पी व्हेन सो मेनी थिंग्स आर नॉट गोइंग एज पर योर प्लान्स? आई थिंक राखी, वी हैव ऑलरेडी आंसर्ड दिस क्वेश्चन टिल नाउ. प्लानिंग एक बड़ा ही अजीबो गरीब सी टर्म है, मुझे ऐसे लगता है. मतलब लाइफ को प्लान करना, मतलब आप लाइफ के सरप्राइजेस खत्म कर रहे हैं. ठीक है, एक हद तक प्लानिंग अच्छी होती है. आप प्लानिंग कीजिए, आप क्या क्या करना चाहती हैं, क्या आगे आपके ड्रीम्स हैं, एम्बिशंस हैं, उनको पाने के लिए आपके गोल्स क्या हैं, करिए, प्लानिंग करना अच्छा है. लेकिन लाइफ के सरप्राइजेस को अपने अगेंस्ट मत फील करो यार. लाइफ है वो आपके लिए कुछ अलग सुंदर पैकेजेस लेके आ रही है. वो पैकेज आपको शुरुआत में लग सकता है कि आपने जो डिजाइन किया था वो डिजाइन उस पैकेज के डिजाइन से बेहतर था, बट राखी इज द डिजाइनर. सॉरी, राखी से डिजाइनर. डेफिनेटली आपको लाइफ की जो विजडम है ना, उसके ऊपर विश्वास रखना चाहिए. लाइफ की विजडम आज नहीं तो कल आपके सामने खुली जाएगी. तो इसीलिए उसके डिजाइन को भी अप्रिशिएट करो,
प्लान करो, लेकिन साथ साथ रेडी भी रहो कि प्लान थोड़े से डिसरप्ट भी हो सकते हैं, कुछ बेहतर हमारे लिए वेट कर रहा है, और कुछ जो नया हमें प्रेजेंट किया गया है उसके अंदर हम क्या रिक्रिएट कर सकते हैं, लेट्स सी दैट वे. I think if I have packed my suitcase and I'm ready, I'm all set to go somewhere, the entire family of mine or friends of mine, and on the way I have a flat punctured tire. So this was not actually a part of the plan. But once it has happened, and we have to find out what tools to pick again to work on the present situation. And by the time two people are doing that thing, mending that thing, the rest of those can enjoy the happy breeze which they might not have otherwise enjoyed. So true. If you are a dress designer, keep designing your clothes, but don't try to design your life as it to come, as is it supposed to come tomorrow. Just let it come the way it comes. Let it go on opening up, unfurling itself. Right. True. Another queen of yours is asking why it's only women who need to prove their worth in every phase of life. Ask yourself that. ये आपको कोई प्रूव करने के लिए नहीं कह रहा है, ये आपके अंदर एक इनकल्केटेड थॉट है कि ये हमारे अंदर का एक पर्सनल अफेयर होता है कि हम इसे ले लेते हैं पर्सनली. ठीक है, अगर देखा जाए तो मर्दों को भी कम चीजें नहीं है जो उनको प्रूव करनी है. फॉर एग्जाम्पल, जब मैं अपने ग्रेजुएशन कर रही थी तो ग्रेजुएशन का जो इंटर्नशिप पार्ट होता है उसके अंदर आई वॉज फ्रीली प्रिपेयरिंग फॉर माई पोस्ट ग्रेजुएशन एग्जाम्स, बट देयर वर मेनी अदर बॉयज इन माई क्लास, इन माई बैच, जो बहुत दुविधा में थे कि अब इसके बाद वो पैसे कैसे कमाना शुरू करेंगे. सो उन्हें कैसे अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, उनके पेरेंट्स वेट कर रहे हैं कि वो बस जल्दी से अपने पैर पे खड़े हों एंड दे कैन यू नो टेक अप द रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो ऐसा नहीं है कि हमें ही हर चीज में प्रूव करना है, प्रूव तो हर एक को करना पड़ता है. और आप ना चाहें प्रूव करना तो वो आपके ऊपर है, आप ना भी प्रूव करें, मतलब ये एक पर्सनल फीलिंग है जो हम अपने अंदर बढ़ा लेते हैं, है ना. It's again about validation. We need to be validated by people that we are doing certain things right way, and this is why we want to prove ourselves. Exactly. आज भी अगर आप किसी को successful मानते हैं, जैसे आप हम माया को successful कह सकते हैं, आप मुझे successful कह सकते हैं, आप खुद को कह सकते हैं, आप लेकिन आज भी ऐसा बहुत बार होता है कि माया को, मुझे, आपको question कर दिया जाता है कि आपने करा क्या. Where are you standing right now? There are various aspects of life where we are questioned even today. But we need to reach a kind of maturity level where we surpass all these questions. I mean, it's fine. Agar maan lijiye mujhe mere nurturing of kids par question uthaya ja raha hai, that's fine. I know I'm doing my best. Agar मेरे एक अच्छे होम मेकर होने पे question उठाया जा रहा है, एक अच्छे होम मैनेजर या एक अच्छी कुक होने पे question उठाया जा रहा है, fine, I know I can do whatever I need to do, and whatever I'm choosing to do, I'm doing it way better than many others, or way better than what I expected out of myself. Mm-hmm. Let's keep it that way, है ना? So, आपको खुद को एक लेवल पे ऊंचा उठाकर, and yes, Mukta, you said it nicely that success is a relative term, and even if we feel that we are successful or the other person is successful, someone else कहीं और कोई critical बैठा होगा बंदा जो आपको अभी भी successful करार नहीं देगा, या वो या कुछ ऐसे positive mindset भी होंगे जो जहां पर किसी को लगता है कि मैं कुछ भी नहीं कर पाई, उनको भी एक level पर लाके छोड़ते हैं कि नहीं, आप बहुत कुछ कर रही हैं already life में. So it's all about the perspective. आप देखने का नजरिया कैसा है, life को समझने का नजरिया कैसा है, ये उसके बारे में है. सो जस्ट डोंट ट्राई एंड सीक कि वो भी मुझे बोले, वो भी मुझे बोले, और अपनी नजरों को वहां मत अटका दो जहां से तुम्हें वैलिडेशन नहीं मिल रही है. इसको इस तरह से भी समझा जा सकता है, मान लो पूरी दुनिया तुम्हें वैलिडेशन दे रही है लेकिन तुम्हारी खुद की सास तुम्हें वैलिडेशन नहीं दे रही है, तो प्लीज अपनी नजरों को बस वहीं पे फोकस मत कर दो कि वहां से क्यों नहीं मुझे वो मिल रहा है जो मैं चाह रही हूँ. प्लीज लुक एट ऑल अदर थिंग्स विच आर ब्यूटिफुल, विच यू आर ब्लेस्ड विद, जहां से तुम्हें ब्लेसिंग्स मिल रही है वहां पे देखिए प्लीज. आई थिंक दैट वॉज अ ब्यूटिफुल थिंग व्हाट यू सेड. आई नीड नॉट बी वैलिडेटेड बाय अदर पीपल, आई हैव टू वर्क अकॉर्डिंग टू माय बेस्ट कैपेसिटी एंड बी डन विद दैट. इट्स नॉट नेसेसरी दैट इफ वन पर्सन इज नॉट सेटिस्फाइड आई हैव टू बी अनसेटिस्फाइड विद माय सेल्फ.
राइट आई एम डूइंग माय बेस्ट एंड आई नो आई विल बी जज्ड ट्रू वो कौन सा एक गाना है जिसमें कि कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना अक्सर जिक्र आता है इस गाने का true, लेकिन true. ये सच है क्योंकि अगर आप ये सोचते रहेंगे कि लोग क्या सोच रहे हैं आपके बारे में यू नॉट बी एबल टू लिव फुलेस्ट दैट्स ट्रू माया सो शिवांगी वी हैव टॉक्ड अबाउट अ नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स क्वींस हैव बीन फेसिंग क्वेश्चंस आर देयर द प्रॉब्लम्स आर देयर बट व्हाट एंड द अप्रोच दैट यू सेड The cream that I have gathered out of a talk is mindfulness. We have to be alert to what we are doing. We have to be alert to the conscious choices that we have been making. If I am making a conscious choice to be happy above all the filth that is thrown my way, I can be happy. Absolutely, Maya. Beautifully portrayed by you. That's true. Thank you so much. Shivangi, for giving this much time. I think we have crossed 1 hour. It's been 1 hour and 20 minutes. And I can see some restlessness. We are getting late. You might be getting late for something. And again, as you said, we can find beauty not in validation. When you talked about your mother-in-law, let me salute her once again. And all those, even I have one like you have. And I'm blessed to have her in my life. She's also not very highly read or learned or whatever the term goes. But then she has that worldly wisdom by which she can keep directing our energies, our emotional energies in the right way possible. True. So we can find beauty in every person. It's not right. about the strata where we position ourselves at or about how many standards have we read or what studies have we done. It's all about that again, that consciousness by which we take our steps in life. And True. This is how we can be a role model to other people. Aap itni padhi likhi hain, aap itni successful hain, uske bawajood aapka adarsh kaun hai? Wo mahila jo ki utna zyada padhi likhi bhi nahi hai. Lekin ek baar mein unhone koi aisi baat kahi, jisse ki aapko mehsoos hua ki Haryana mein shaadi hone mein koi khatra nahi hai. Life is beautiful ahead. So, this is what we are actually scared of. Where are we being? Where are we being means united? कहाँ हम जा रहे हैं? एक नया रिश्ता बन रहा है. हम कैसे life जिएंगे? And we would be judged according to the place that they are living by. So, True. But one open mind can work miracles in every family. And I Absolutely. Think we have to start by being that open mind ourselves. Yes, very beautifully said, Maya. It was very nice talking to you, Maya. You are such a beautiful host. Not only on outside, your attire and your jewelry and your grace and your, you know, and your charm. Not only that, but even your inside beauty, the peace that you deliver through your words. And you are such a beautiful author. I've read a few books of yours. And it's so beautiful to be with you on this show, Maya. And as I always say, it's lovely when two women interact in a positive way because it enhances the society as a whole. So yeah, I think women, it is about this as well. Yes. Because लोग बोलते हैं ना कि एक औरत की दुश्मन होती है, ऐसा होता है, वैसा होता है. I don't actually agree with that. Right. It's all about how you make peace with people and how you make peace with yourself. Once I am a person at peace with myself, I have to be with peace at with everyone. Yes. अगर मेरे ही अंदर की पीस डिस्टर्ब है तो शायद कोई मुझे वो चीज लाके दे नहीं सकता. I'll be in pieces then. बिल्कुल, very well said. High time ये दुश्मन वाली बात हमें चेंज करने की जरूरत है. And that's how you portrayed it very well. You just read my mind. I always tell that before every session of mine when I conduct offline workshops that yes, हम लोग एक दूसरे के दुश्मन और दो बर्तन जहाँ हैं खड़केंगे ही और ये जो सारी चीजें बनी हुई हैं औरतों से रिलेटेड. High time we change that and सिर्फ एक हाथ बढ़ाने की जरूरत है. एक हाथ बढ़ाते ही आप कितनी सारी अपने जैसी जो आपकी फ्रेंड्स हैं, सखियां हैं, आपकी सहकर्मी हैं, आपके जो साथ की स्त्रियां हैं, क्वींस हैं, उन्हें उस स्टेटस पे ला सकते हैं जहां वो लाइफ को एक अलग नजरिए से देखें और जीना शुरू करें. सो द रियल ब्यूटी इज एक्चुअली एडिंग ब्यूटी टू ईच एंड एवरी लाइफ दैट यू आर एनकाउंटरिंग एंड दैट्स व्हाट यू आर डूइंग माया. वेरी वेरी लवली एंड इन अ वेरी नाइस वे. कांग्रेचुलेशंस फॉर दैट एंड थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच शिवानी. या राइट.